तो ये रहा मेरा ट्रैक्टर। चलिए पहले इसको स्टार्ट कर लेते हैं। तो इसमें लकड़ी का बड़ा सा जो है इसमें लोड है और इसको जगह पे पहुंचाना है दोस्तों। तो चलिए आपको इसको आगे से घुमा देते हैं। तो दोस्तों वीडियो को फटाफट लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे जो है यहाँ से हमको निकलना है, काफ़ी छोटा है और जो मेरा ट्रैक्टर का ट्रॉली है काफ़ी लंबा है, दिक्कत तो होगी फिर भी चलिए हार नहीं मानते हैं। पहले हॉर्न मार लेते हैं, यहाँ पे कोई गाड़ी तो नहीं आ रही है भाई। तो चलिए धीरे धीरे निकलते हैं आगे की ओर। हमको लग रहा है ट्रॉली इसमें टच हो जाएगी ज़रूर। तो यहाँ पे मैंने ज़्यादा टर्निंग ले लिया भाई, जिसके वजह से यहाँ पे दीवार में टच हो गया है। चलिए इसके रिवर्स गियर लगाते हैं, पीछे की ओर करते हैं भाई। चल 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 पीछे चल। अब बस आगे की गियर लगाते हैं और चलिए थोड़ा सा लेफ्ट लेके चलते हैं। बहुत ख़तरनाक रास्ता है दोस्तों, आप देख सकते हैं दाहिनी साइड इसका जो है बहुत ही गहरा पानी है। अगर गिर गया तो इंसान बचेगा नहीं। गाड़ी के साथ साथ मैं भी अंदर चला जाऊंगा। और बाएं साइड देख सकते हैं खाई है। तो यानी दोनों तरफ से खतरा ही खतरा है। आराम से चलना है भाई ताकि गिरे ना ही मेरा भी नुकसान हो, ना ही गाड़ी का और ना ही वो पार्टी का सामान का। तो लकड़ी आप देख सकते हैं, 3 बड़ा लकड़ी का टुकड़ा मेरा लोड है और जा रहे हैं। देखते हैं कितना पैसा मिलता है। यहाँ पे दोनों साइड यार रिवर देखने को मिल रहा है भाई और रास्ता जो है बहुत ही छोटा है भाई। तो दोनों साइड से गाड़ी आएगी तो ये गाड़ी निकल नहीं पाएगी। आप देख सकते हो काफ़ी छोटा रास्ता है और ट्रॉली जो है काफ़ी लंबा है। तो चलते हैं, देखते हैं आगे होता क्या है और कितने देर में मैं पहुंच पाता हूं वहां तक जहां पे इसको माल पहुंचानी है। और कुछ यहाँ पे आपको जंगल देखने को मिल रहा है दोस्तों, काफ़ी अच्छा नज़ारा है भाई, बहुत ही मस्त है। अब लगता है रिवर जो है ख़त्म होने वाली है और बस चलिए अब थोड़ी सी बची हुई है, यहाँ से आगे निकलते हैं। और ठीक और यहाँ पे थोड़ी सी आप देख सकते हैं भाई दाहिनी साइड तो खाई तो है ही है। अब इधर आपको जंगल दिख रहा है काफ़ी ज़्यादा, कहीं भाई जानवर ना निकल पाए। तो यहाँ से आप देख रहे हैं जो कि शायद यहीं तक है भाई। हमको लगता है दाहिनी साइड घुसना है। सिग्नल दे दिया। चलिए अब रिवर्स गियर लगा के पीछे करते हैं थोड़ी सी। उसके बाद यहीं से इसको घुसाने की कोशिश करेंगे। यहीं पे माल हमको अनलोड करना है, यहीं पे माल गिराना है। तो चलिए पहले अब इसको घुसाते हैं किस तरीके करके। उनको पहले से गाड़ी थोड़ा गैपिंग करके लाना था, काफ़ी ज़्यादा मैं सटा दिया। तो चलिए कोई बात नहीं है, हो जाता है थोड़ा बहुत। फिर से रिवर्स लेते हैं भाई, यहाँ से लगता है नहीं भाई हो जाएगा भाई, हमको लगा नहीं जाएगा। चलिए अब चल घुस गया। लोग हाय लगता है टाइम आउट हो गया।